अर्निंग एप्लीकेशन के साथ। दोस्तों इस एप्लीकेशन में आप रेफर अर्निंग के साथ साथ फ्री अर्निंग भी कर सकते हैं। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों इस एप्लीकेशन के बारे में कि कैसे आप इस एप्लीकेशन में अर्निंग कर सकते हैं। उससे पहले दोस्तों आपने अपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों किसी भी वेबसाइट या एप्लीकेशन की रिकॉर्डिंग जो भी जानकारी होती है सबसे पहले आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाती है। जो भी एप्लीकेशन मैं बताता हूँ उसकी रिकॉर्डिंग जो भी अपडेट होता है सबसे पहले आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाता है। एप्लीकेशन में आपको वर्क करना चाहिए, किस एप्लीकेशन में आपको सबसे ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है, मैं सब कुछ आपको बताता रहता हूँ, तो आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। चलते हैं हम एप्लीकेशन के मेन इंटरफेस में और जानते हैं एप्लीकेशन के बारे में। दोस्तों एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही लिंक पे आप टाइप करेंगे आपके ब्राउजर में ओपन हो जाएगा। फर्स्ट में आपको नाम दे देना, सेकंड में आपका मोबाइल नंबर, उसके बाद ओटीपी डाल देना, पासवर्ड यहाँ पे डाल देना, पासवर्ड डालने के बाद अगेन पासवर्ड कर देना, आपको रजिस्टर कर लेना है। जैसे ही रजिस्टर करेंगे आपका अकाउंट बन जाएगा। अकाउंट बनने के बाद एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस टाइप का आपको देखने मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं अबाउट का ऑप्शन मिल जाएगा। अबाउट में टाइप करेंगे तो यहाँ पे आप कंपनी का डिटेल्स वगैरह यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि आपको यहाँ पे बेनिफिट होने वाला है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे शॉप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक फ्री प्लान देखने को मिल जाएगा। इसे टाइप करके आपको बाय कर लेना है। जैसे ही आप बाय कर लेंगे यहाँ पे आपको डेली इनकम दोस्तों 10 रुपये 80 पैसे डेली इनकम होने वाला है। यहाँ पे आपको पर आवर से यहाँ पे इनकम होता रहेगा 45 पैसे। यहाँ पे सकते हैं ऑटोमेटिक आपके वॉलेट में ऐड होता रहेगा। उसके बाद दोस्तों माई में आ जाते हैं। माई में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे डेली चेकिंग का आपको 10 रुपये यहाँ पे डेली देखने को मिल जाएगा। इस पे आपको डन पे टाइप करना है, मैंने ऑलरेडी किया था तो यहाँ पे आप अपना कर लीजिएगा। आपको रिफर अर्निंग का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे शेयर का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसमें टाइप करेंगे आप अपना रिफर लिंक यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं। अगर आप रिफर अर्निंग काफी बढ़िया कर लेते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपको काफी बढ़िया प्रॉफिट होने वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं पर रिफर का यहाँ पे आपको 7 रुपए के हिसाब से यहाँ पे मिलता रहेगा। जितना भी आप इन्वाइट करेंगे 7 रुपए के हिसाब से आपके वॉलेट में ऐड होता रहेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें विड्रॉल की तो दोस्तों विड्रॉल में टाइप करेंगे जो भी अमाउंट आपका है। यहाँ पे कोई भी बैंक अकाउंट बाइंड करने का ऑप्शन नहीं है। जैसे आपके पास 300 रुपए कंप्लीट हो जाता है, यहाँ पे मिनिमम विड्रॉल 300 रुपए है। विड्रॉल अमाउंट यहाँ पे आपको दे देना है। यहाँ पे जो भी आपका नाम है यहाँ पे दे देना है, बैंक अकाउंट नंबर दे देना, IFSC कोड देने के बाद विड्रॉल करेंगे, आपका विड्रॉल लग जाएगा। विड्रॉल रिकॉर्ड देखने के लिए दोस्तों यहाँ पे रिकॉर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, इसमें टाइप करेंगे जो भी आप विड्रॉल लगाएंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं कस्टमर से। दोस्तों इस एप्लीकेशन में आपको काफी सारे प्लान भी देखने को मिल जाएंगे। लोग इन्वेस्टमेंट करके भी अर्निंग करते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको ओनली फ्री अर्निंग करना है। यहाँ पे आपको डेली फ्री में 21 रुपए के लमसम में आपको डेली मिल रहा है। साथ में आप रिफर अर्निंग अगर बढ़िया कर लेते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आप रिफर अर्निंग कीजिए, आपको बढ़िया अर्निंग हो जाएगा। जैसे ही आपके पास 300 हो जाता है आप यहाँ पे विड्रॉल कर सकते हैं विदाउट इन्वेस्टमेंट के। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को आप रिफर अर्निंग करके लूटिए। बाकी दोस्तों काफी लोग बोलते हैं कि भाई एप्लीकेशन पेमेंट नहीं देता, तो दोस्तों मैंने थोड़ी देर पहले एक वीडियो अपलोड किया था, मैंने लाइव विड्रॉल करके भी दिखाया था, पेमेंट भी मुझे रिसीव हो गया। मैंने पेमेंट आपको टेलीग्राम चैनल पर भी प्रोवाइड कर दिया है। तो एप्लीकेशन पेमेंट देता है दोस्तों, लेकिन आप पेटीएम पेमेंट बैंक मत यूज कीजिए, अदर बैंक यूज करेंगे आपको पेमेंट 100% मिलेगा। रेफर अर्निंग काफी बढ़िया कर लेते हैं तो इस एप्लीकेशन को बिल्कुल ही मिस मत कीजिएगा, क्योंकि रेफर अर्निंग काफी बढ़िया दे रहा है दोस्तों। तो आप रेफर अर्निंग से यहाँ पे 300 रुपए बना सकते हैं, इजिली बन जाएगा। और यहाँ पे आपको डेली फ्री में तो 20 मिल ही रहा है। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन की रिकॉर्डिंग और कोई भी जानकारी होगी आपको सबसे पहले अपने टेलीग्राम चैनल पर अपडेट मिल जाएगा। तो आप काम करना चाहें तो फ्री में इस एप्लीकेशन में काम कर सकते हैं। मिलते हैं फिर किसी ऐसे ही फ्री अर्निंग एप्लीकेशन के साथ। आप सभी को ढेर सारा प्यार, लव यू ऑल।